अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मुकीत खान। हमारी बॉडी डिटॉक्स मोड में जाती है, बट रिकवरी के लिए हमारी बॉडी को पूरे न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहे होते बिकॉज हमारी डाइट इतनी ख़राब हुई होती है कि वी कांट रिकवर फुली। इसलिए मैं ऐड किया करता हूँ एक अच्छा मल्टीविटामिन अपनी डाइट में, और इस दफ़ा मैंने किया स्टेम बायो का डिटॉक्स मोरिंगा। मोरिंगा हमारी डाइट का बहुत सेंचुरी से हिस्सा चला आ रहा है। द रीज़न भी बहुत सारी बीमारियों से लड़ता है, सच एज हार्ट डिजीज़, कैंसर, इम्यून सिस्टम डेफिशिएंसीज, इन्फ्लेमेशन, डायबिटीज़, मैल न्यूट्रिशन, गैस्ट्राइटिस, आर्थराइटिस, ब्रेस्ट मिल्क प्रोडक्शन, और साथ में वेट लॉस जर्नी के लिए भी आपको बहुत हेल्प करता है। इसके अंदर मौजूद है 100% नेचुरल मोरिंगा एक्सट्रैक्ट्स, जिनके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं बिकॉज वो एनिमल फैट बेस्ड और प्लांट बेस्ड हैं। 100% हलाल है और एक कंप्लीट सोर्स ऑफ मल्टीविटामिन है आपके। स्टेम बायो के तमाम प्रोडक्ट्स जो हैं वो ड्रैप से अप्रूव्ड हैं और यूएई की मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से भी अप्रूव्ड हैं। सो इट्स अ वेरी ट्रस्टवर्दी कंपनी और मुझे ऑलरेडी इसका डिफरेंस फील हो रहा है। यू शुड डेफिनेटली ऐड दिस टू योर डाइट।